यही क्यों खरीदा? विनोद का है, पहले वाले कुकर जैसा दाग नहीं पड़ता, स्टेनलेस स्टील का है, इसीलिए हाइजीनिक है। तुझे बड़ा पता है। मैं धोता हूँ ना डेली। तो ये तो स्टेनलेस स्टील का है, इसमें खाना नहीं जलेगा। नहीं जलेगा, इसमें सैस बॉटम है। शादी के बाद इंटेलिजेंट हो गया है। बचपन में तो ठीक से एक टमाटर भी नहीं ला सकता था। मेरा वाई ले रहे हो क्या? तो ठीक है, फिर इसी बात पे आज तुम ही खाना बना देना। नहीं, वो जल जाएगा। सास बॉटम है। एग्जैक्टली। सैस बॉटम वाले विनोद प्रेशर कुकर्स। विनोद इंटेलिजेंट कुकवेयर। कुक हेल्दी, कुक जल्दी।